आज हमारे पास सैमसंग A10 का मोबाइल आया हुआ है। चार्जिंग देखिए, आप देख सकते हैं चार्जर में हमारा चार्जिंग नहीं पकड़ पा रही है। तो हम आज की चार्जिंग कनेक्टर को चेंज करेंगे। और इनका कहना था कि जब चार्जिंग पकड़ने तो बड़ा हिला डोला के कनेक्ट होता था। तो अभी हम इसमें देखेंगे कि किस तरीके से ये कनेक्ट हो सकता है। इस चीज़ से आपकी में कोई ब्रेन की प्रॉब्लम है या डायरेक्टली हम जब कनेक्ट करेंगे तो ये चार्ज होने लगेगी। तो इसके लिए हम देखेंगे कि किस तरीके से प्रॉब्लम किया जाएगा सॉल्व। पहले तो फ़ोन को हम ओपन कर लेते हैं। हमने पीछे के सारे स्क्रू खोल लिए हैं, जिसमें हमने टाइम बचाने के लिए वीडियो को कट कर दिया है और एंटीना की रिमूव करके और हम इसे अलग कर लेंगे। ये हमारा अलग हो चुका है कनेक्टर, जो कि प्रॉब्लम है इस कनेक्टर में। तो देखेंगे कनेक्टर क्या प्रॉब्लम कर रही है। तो कैसा कनेक्टर प्रॉब्लम कर रही है वो देखने के लिए हमें इसमें देखना पड़ेगा कि कहाँ से ये प्रॉब्लम आ रही है। तो टेप हमने माइक के ऊपर चिपका लिया ताकि कोई पीस ट्विस्ट उसके अंदर ना जाए, ताकि कोई ख़राबी आ सके। तो इसके लिए हम पीसीबी स्टैंड का यूज़ करेंगे। पीसीबी स्टैंड में हम बोर्ड को फिट कर लेंगे और उसके बाद हम माइक्रोस्कोप के पास चलेंगे और देखेंगे कि किस तरीके की पिन में क्या अभी इशू आने लगी है, पिन हमारा क्या किस तरीके से डैमेज हुआ है। तो हमने स्टार्ट कर लिया। देखिए माइक्रोस्कोप में हम आ चुके हैं और पिन की हालत देख सकते हैं कि ये अच्छी नहीं है। और ये देखिए सारे कनेक्टर लूज़ हो चुके हैं, हिल रहा है। तो इसके कारण से हमारा चार्जिंग सही से नहीं हो रहा है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि इस फ़ोन में अभी हम इस कनेक्टर को बदलेंगे और बदलने के साथ साथ हमें लगता है कि कुछ पॉइंट भी डैमेज है, जिसके कारण से ये प्रॉब्लम ज़्यादा हो रहा है। तो हम कनेक्टर को निकालते हैं और देखते हैं कि प्रॉब्लम किस जगह से ये आ रही है। तो कनेक्टर को निकाल लिया जाए। सबसे पहले पेस्ट हमने लगा लिया है। अब हम सोल्डर की मदद से इसको रिमूव करेंगे। ये सोल्डर लगा लेते हैं। हमारा कनेक्टर बाहर आ चुका है, देख सकते हैं। हमने अच्छे से सोल्डर दोनों साइड लगाया और कनेक्टर, क्योंकि हमें पीछे साइड नहीं लगाने की ज़रूरत पड़ी, क्योंकि पहले ही वो सारे कनेक्टर रिमूव हो चुके थे। और कनेक्टर आप देख सकते हैं कि डैमेज है। यहाँ पे हमारे प्रिंट है, उसमें से 2-3 प्रिंट 4 प्रिंट लगभग डैमेज है। तो हम इसको अच्छे से पहले साफ़ करते हैं और देखते हैं कि हमारे कितने प्रिंट इसमें डैमेज हो चुके हैं, जिसको हमें अच्छे से सेट करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो देखिए आप देख सकते हैं कि लगभग 4 प्रिंट हमारा डैमेज है, जो हम अच्छे से दोबारा से फोल्ड करने की ज़रूरत पड़ेगी। तो इसके लिए सबसे पहले हम बोर्ड को अच्छे से क्लीन कर लेते हैं। पेस्ट का यूज़ कर पहले 2-3 यूज़ करके हम इसे क्लीन करेंगे, फिर उसके बाद हम पेस्ट लगाएंगे और नया कनेक्टर को लगाएंगे। तो ये हमारा साफ़ हो चुका है और एक जगह थोड़ा सा सोल्डर फास्ट इसको साफ़ कर साफ हो चुका है। पहले पेस्ट लगा देते हैं, नया वाला पेस्ट हम इसमें सेट डाल देते हैं कि हम नया कनेक्टर बैठाएंगे तो अच्छे से सोल्डर हो सके। और उसके बाद हम कनेक्टर को लेंगे और इस पर सेट करेंगे। हमारा कनेक्टर, ये रहा कनेक्टर आ गया हमारा। उसे हम तरीके से बैठा के दोनों साइड से पहले सोल्ड करेंगे ताकि अपनी जगह पे सेट हो सके। उसके बाद हम पीछे के पॉइंट को एक करके सोल्ड करने की जो है वो प्रक्रिया को पूरा करेंगे। तो देखिए दोनों साइड हमें अच्छे से सोल्ड करना है, ऐसा नहीं कि जैसे हम सही से छोड़ देना है। और आपको ध्यान रखना है कि पीछे का जो कनेक्टर है वो अपनी जगह पे पोजीशन पे सही तरीके से रहे, ताकि अच्छी तरीके से कनेक्ट हो सके। क्योंकि कनेक्टर रसक जाएगा तो पीछे की जो प्रिंट है, जितनी भी लाइनें हैं वो सही से अपनी जगह पे तो हम देख लेंगे। देखिए हमारा लाइन एकदम सीधा सीधा है तो चलेगा। अब हम दोनों साइड अच्छे से इतने पे ही सोल्ड कर देंगे। चलिए सोल्डर की मदद से एक साइड हम हल्का सा किए थे, अब हम दूसरी साइड करेंगे ताकि वो फिर हिल ना जाए। दूसरे साइड में दोनों साइड सोल्ड करने के बाद हम पीछे साइड में आ चुके हैं। और पीछे साइड में आप देख सकते हो किस तरीके से कनेक्टर काफ़ी दूर दूर में है, जो अच्छे से सोल्ड नहीं हो पाएगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि जितनी कनेक्टर ऐसे सोल्ड हो सकते हैं उसको ऐसे करेंगे, और जो कनेक्टर में हमें दिक्कत लगेगी वो कनेक्टर को हम वायर की मदद से, जंपर वायर की मदद से अच्छे से कनेक्ट कर देंगे ताकि हमारा प्रॉब्लम ना हो। देखिए सोल्डर की मदद से हम इसे सोल्ड कर रहे हैं। जो कनेक्टर हमारा सोल्ड हो सकता है सारे को, और पेंट एक एक करके सारे कनेक्टर को हम सोल्ड कर लेते हैं अच्छे तरीके से। देखिए
इस तरीके से आपको फोल्ड करना है। ध्यान रखना है कि आपस में शॉर्ट ना हो। इस बातों के लिए थोड़ा टाइम लेंगे, अलग चीज़ है, देखिए हम टाइम लेके ही कर रहे हैं। ये वीडियो को हमने फास्ट फॉरवर्ड नहीं किया है, ताकि वीडियो काफ़ी फास्ट फॉरवर्ड करने में अच्छा नहीं होता है, तो दिखने में लगता है ऐसा कि काफ़ी फास्ट वर्क हो रहा है। तो इसलिए हमने क्या किया है कि वीडियो को ज़्यादा फास्ट वर्क ना करते हुए आपको दिखाने की कोशिश की कि कितने आराम से काम किया जाता है। कोई धड़फड़ी नहीं होना चाहिए। देखिए जो कनेक्ट हमारा नहीं हो चुका है, हम उसको जम्पर की मदद से कनेक्ट करेंगे। हमारे जो 3-4 लाइनें हैं जो कनेक्ट सही से नहीं हुए हैं, उसे हम क्या करेंगे, जम्पर वायर की मदद से अच्छे से सोल्ड करके उसको कनेक्ट करेंगे, ताकि हमारा जो चार्जिंग है इसमें कोई तरह का प्रॉब्लम ना हो। तो चलिए हम जम्पर वायर को ले लेते हैं और जम्पर वायर के लेकर एक एक करके हम सारे कनेक्टर को बना लेंगे। तो हमारा जम्पर वायर कहाँ है भाई, आइए, ये रहा हमारा जम्पर वायर। क्योंकि क्या होता है कि कई बार साइड में रखा होने का तो वो टाइमिंग लग जाता है। तो चलिए इसको सारे को कनेक्ट करते हैं। तो देख सकते हैं कि हमने लगभग सारे कनेक्टर सोल्ड कर लिया, और एक हमारा ये लास्ट में आखिरी बचा है जिस पर प्रॉब्लम कर रही थी। पेस्ट लगा के हमने इसे भी अच्छे से सोल्ड करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, नहीं तो हमारे कस्टमर की कंप्लेन आएगी। इसके लिए हमने टाइम देते हुए इसको वर्क करेंगे, और ये हमारा वर्क अभी तक का कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए इसको साफ उफ करके हम बोर्ड में फिक्स करेंगे और देखेंगे कि हमारा वर्क कितना कम्प्लीटली अच्छे से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो सारे फ्रेम को हमने अच्छे से चेक करके अपने काम में लगा देंगे। तो हमारा देख सकते हैं कि सारे कनेक्टर ओके हैं। चलिए थिनर लेते हैं और इसे अच्छे से साफ़ करते हैं। साफ़ करके हम अपने बोर्ड को जो है मदरबोर्ड में फिट करेंगे, जो हमारा पैनल है उसमें फिट करके चेक करेंगे। तो देख सकते हैं कि थोड़ी सी पेस्ट चारों तरफ फैल गई है, तो इसको साफ़ करना बहुत ही ज़रूरी होता है कि अगर आप इसे नहीं करते तो फ़ोन में हो सकता है दूसरी प्रॉब्लम आए। ऐसा भी हो सकता है, नहीं भी है, मगर ज़रूरी है कि आप क्लीन वर्क करें। ऐसा नहीं है कि पेस्ट जो जहाँ लगा हुआ है उसको उसी तरीके से छोड़ दिया जाए। तो देख सकते हैं हमने क्लीन कर लिया है। चलिए बोर्ड में लगा के देखते हैं। हमारा क्लीनिंग प्रोसेस लगभग ख़त्म हो चुका है। अच्छे से क्लीन करना मेरे लिए बहुत ज़रूरी होता है, इसलिए मैं बोर्ड को अच्छे से क्लीन करना एकदम पसंद करता हूँ। तो देख सकते हैं कि अब चलिए मोबाइल की हम
पैनल में सेट कर रहे हैं बोर्ड को और देखेंगे कि हमारा किस तरीके से फ़ोन वर्क कर रहा है। तो ये हमारा कनेक्ट एंटीना को कर लिया जाए अच्छे से, दोनों साइड के एंटीना को, और ये हमारा कनेक्ट हो चुका है। चलिए इसके ऊपर के पैनल को लगा के सारे नट को भी लगाना हमें पड़ेगा। इसकी पैनल को भी हम देख लेंगे और थोड़ी यहाँ पीस लग रही है तो हम इसे अच्छे से पहले साफ़ कर लेते हैं। तो हमारा ये साफ़ हो चुका है और हम इसके ऊपर पैनल लगा के सेट करके देखेंगे। चलिए फ़ोन को पैक करके चेक करते हैं। हमारा काम हो चुका है। चलिए चार्ज में लगाते हैं और टेस्ट करते हैं। ये हमने चार्ज में लगाया और ये हमारी लाइट जल जानी चाहिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।